हमें तो थी चेंज नहीं कर सकते इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने पूरा निर्णय बेंच डाल केशव बारती जी कहते हैं कि अब क्या कीजिए कर लिया आज ये चेंज है अच्छी नहीं मानते और फिर उससे उस पत्थर देख जिधन जनता पार्टी जिधर बीजेपी बहुत बड़ी तो प्रेजेंस रख रही थी उन्होंने तो जिना एक सोच तो जी तो दिया जी जी जी। दिया सोच के हैं रहे हैं लोदी अंबेडकर मेन दस सकते हो कि गरीब की मदद का मतलब की है समाजिक तो न्याय का मतलब की है पहला मतलब है कि तो कोई भी भुखा नहीं

दबाव कितना चल रा अंबेडकर जी की सोच और तीन चार जी का अलग अलग बैकग्राउंड सोशल बैकग्राउंड, अलग अलग जात कुछ भी होए, काश कुछ भी होए, जेंडर कुछ भी होए, नर हों, नारी हों, ये पिछड़े हो और जो गरीब हो तथा आम हों, एक तरफ में लगते हैं। यही कारण है कि पांवों कैसे हों और पांवों बैकोइन क्लासेस हों। उन आदमी

से बैठने सब पे और जिस दिन की तरफ आता चार कुछ चार कुछ ना मजा से बात उन्ह लोगों की रेजर्वेशन देनी और एक है ना कि पार्लियामेंट के बीच में तीन परसेंट रेजर्वेशन एमपी और एमएलए नहीं मैं रावण भी होगी वो भी रेजर्वेशन होगी बीच में बेचकर और अंदोलन तो नहीं है

वहां साहब कल कर से स्ट्रीट पर ये मेंशन किया है ये भी जरा दो चार व्यक्ति कागज पर इंडस्ट्री का नाम आ जा रहे हैं आपने ना जुड़ी का कर दो मैं नौकरी कर तो रहा था, था, था। पर एडमिशन में सोनी नाम रखा था आपका जो फिगर एक्सपीरियंस है ना जुड़ा हुआ वो मैं आपके पास 3 मिनट का कंप्लीट कर रहा हूं कि 2002 इसमें बाहर काफी सिग्ना वाइट प्राइस के नाम इंस्ट्रक्टर पे डाल लगे हुए हैं और कल बराबर दूसरी को में अरे जुआंस होगा तो इधर बहुत खरीदा जरा मैं बोला तेरी ये भी गई वो एक amendment आने गई और ये twenty one the fundamental right of the citizen और free rent का मुक्ति देगी वाजपेयी सिंह ने करके एक यार कि सारे बच्चे सारे ये भी कैसे जा पाए कुछ सारे बच्चे जिन्हें शिक्षा को थोड़ा साल देने और तो ना नो तो सरकारी बच्चे से फ्री एंड कॉम्पटीशनल एंड्रॉयड देती जाए उसे रेमेडी करके एक तो, एक नया लॉ बनाओ जिनकी राइट टू एजुकेशन सरकार का कार्यों ना नो किया जाता है और फिर ये भी क्या क्या किसी से बड़ा तलबना दीद उन्होंने क्या कि जिनका एक प्राइवेट अनएडेड स्कूल है जिनके प्राइवेट अनएडेड स्कूल है हिंदुस्तान में वो अठवीं क्लास तक जिसे भी एडमिशन करते हैं, और इसको पच्चीस परसेंट बच्चे गरीबा थे दलिता थे पिछड़िया थे डिफरेंटली एबल्ड बच्चे ये सारे ही को फ्री दाखिला दिया जाएगा आप सब कि नहीं इस कारण में कि प्राइवेट स्कूल में भी सरकारी स्कूल को तो ज्यादा कुछ पढ़ाई होती है नहीं सोच सोच जो बेस्ट है जी और डीप लर्न वाले भी ये सोच थी कि भी ये होए हो एक एक पास से पढ़ने के लिए अभी अभी तो उस बार पढ़ाना है जिससे कि सारे ही मिलके कि जो गरीब का बच्चा भी उसे क्लास उसे कुर्सी चलाकर बैठ के पढ़ेगा काफी बुरी कल्पना जो उन्होंने की है वो तो पूरी हो गई लेकिन 2010 पैसा एक कानून बनया और 2025 तक एक पंजाब में सरकार आईया सरकार गया, सीएम आए सीएम गए पर किसी ने आ नहीं लो पंजाब लागू नहीं अब एक जिला और भीमराव पांडे जिला और बीजेपी का इस कार्य करता उसने दो महीने पहला पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के निर्णय लगाई दो महीने तक के पंजाब सरकार का हुद्दब तगड़ा यार इतनी तुली धन कर रहे हो और 2024 में जो सारे 30% बदले आना चाहिए एक और होगा 2500 जिन्होंने गमाव के बीच और उस रोज़ ना जूने हो ये तो सी बस्से हो मूल पाके पे बोल रहे तो तो थे कि तेरे कम नहीं हुआ तो प्रति एना समरूपता आप इधर बहुत बहुत बाहर था कि कलर में सी2 यूलेस पार्टिकल्स समांतर कलर के बीच में दूसरे संख्या का क्योंकि जरा प्रति आईएस बड़े उसी पढ़ लिए आईएस बड़े

ਆਣੀ ਕੋਈ ਹੋ ਹੋਰੇ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਕੀਨ ਦਿਵਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ 2047 ਦਾ ਸੁਪਨਾ ਹੈ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸੱਚ ਹੋਣਾ ਹੈ ਰਿਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਤੇ ਇੱਕ ਮਾਦਮ ਚੁਣਿਆ ਸੀ ਪਰ ਕਾਹਦੇ ਤੇ ਇਹ ਰਾਮ ਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਬਿਲਕੁਲ ਕਾਸ ਲੈਫਟ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਕਾਸ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਕਿ 2047 ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਐਸਾ ਸਮਾਜ ਬਣਾ ਸਕਾਂਗੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਟ੍ਰੇਨ ਨੂੰ ਮੁਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਪਰਮਨੈਂਟਲੀ ਬੋਟਾ ਦੇ ਲਈ ਦਿলো ਔਰ ਤੰਬਾਕੂ बहुत <प्रेथा> बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद भाई जी बहुत ही अच्छे विचार जी है सुनने मिले सारे मैं इसको पहला एक बार जी जी धन्यवाद ली लामा अगर किसी का हो कोई भी विचार है सारे बंदा तो अटवाल जी तो राजू जी तो खड़ा हो होकर कोई कुछ सकता

वे लोकमान्य जिंदा नाजुकी, जिंदा बाजी, जांचुकी जी, संजना तांसुचा जिंदा जी, ये जिंदा जी जसवीर सिंह जी, वो चंचल साहब, अभिजय साहब, आज मैं कोई बोलना चाहता हूँ कि उनके लोगों के लिए कुछ शादी और कुछ चीज़ है।